नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल प्राचीन रामबाण नुस्खे पर। दोस्तों, आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं वो है खांसी। दोस्तों, सर्दियों की एक आम बीमारी है खांसी। खांसी दोस्तों इतनी खतरनाक बीमारी है कि लोगों का पीछे ही नहीं छोड़ती, सालों तक चलती रहती है और आदमी इसमें बेहाल हो जाता है। आज हम आपको ऐसा उपाय बताएंगे जिससे खांसी आप घरेलू उपाय से बिल्कुल ठीक कर सकते हैं, चाहे वो बरसों पुरानी सालों पुरानी खांसी ही क्यों ना हो। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे खांसी को ठीक करने का सर्दी या रामबाण प्राचीन इलाज। तो दोस्तों, शुरू करने के पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे। दोस्तों, आपको यहाँ पर एक बटन नज़र आ रहा होगा लाल कलर का, जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता लें। दोस्तों, इस बटन को दबाकर आपको हमारी सदस्यता लेनी है जो कि फ्री है। इसको लेने से ये होगा कि आप हमारे वीडियो, हम हर संडे एक नया वीडियो डालते हैं, आप तक ये वीडियो तभी पहुंच पाएंगे, आप हमारे वीडियो तभी देख पाएंगे जब आप हमारी सदस्यता ले लेंगे। तो दोस्तों, इसलिए हम आपको ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, साथ ही आप सदस्यता लेकर हमें सपोर्ट भी करेंगे। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कैसे सदस्यता लेनी है। दोस्तों, आप ये जो लाल बटन देख रहे हैं इसको आपको राइट क्लिक करके दबाना है। दोस्तों, जैसे ही आप राइट बटन दबाएंगे यहाँ पर सदस्यता जोड़ा गया लिखा हुआ आ जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आप ये चीज़ भी देखकर कंफर्म कर सकते हैं कि यहाँ से जो लाल कलर था वो इस बटन का गायब हो गया है, अब नॉर्मल कलर इसका हो गया है। इसका मतलब आपने सफलतापूर्वक हमारी सदस्यता ले ली है। तो दोस्तों, इसको ज़रूर लें और हमसे जुड़े रहें, साथ ही हमारे वीडियो देखकर उनसे फ़ायदा उठाते रहें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे खांसी की। दोस्तों, खांसी को दूर करने के लिए सबसे अच्छा उपाय है, आपके घरों में पाई जाती है, हमारी किचन में बहुत उपयोग होती है, अजवाइन। दोस्तों, अजवाइन हम सभी जानते हैं, परिचित हैं और हमारे खाने में ये बराबर प्रयोग होती है। दोस्तों, इससे हम कितनी भी पुरानी खांसी हो, चाहे वो सालों से हो हमें और बहुत परेशान करती हो, आप इलाज करवा करवा के थक चुके हो, तब भी आप इसका प्रयोग करें। 100% निश्चित तौर पर गारंटेड आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी, वो भी हमेशा के लिए। तो दोस्तों, अब इस इलाज को कैसे करना है मैं आपको इसको बताता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले आपको अजवाइन लेनी है। अजवाइन लेने के बाद में आपको इसमें अजवाइन का रस निकालना होगा। अजवाइन का रस निकालें आप, लगभग 2 चम्मच आपको रस अजवाइन का लेना होगा और इसमें 2 चुटकी काला नमक जो घरों में पाया जाता है, हम जनरली यूज़ करते हैं, तो इस काले नमक को अजवाइन के रस में मिक्स करना है, मिलाना है आपको। और मिलाने के बाद दोस्तों, इसको आपको ले लेना है, पी लेना है। पीने के बाद इसके ऊपर आपको लगभग 1 कप या 1 गिलास भी ले सकते हैं आप, हल्का गर्म पानी, जैसे हम चाय से पीते हैं उतना ही गर्म पानी, चाय जितना, उसको आप घूट घूट करके 1 कप, हो सके तो 1 गिलास गर्म पानी पी लें। दोस्तों, इस प्रयोग को करें, आप विश्वास नहीं करेंगे कि ये प्रयोग करते ही आपकी खांसी पहली खुराक में 15 मिनट के अंदर अंदर आपको निश्चित तौर पर आराम हो जाएगा, आपकी खांसी बंद हो जाएगी, तुरंत बंद हो जाएगी। डेफिनेटली 100% सर्दिया इलाज है पुरानी से पुरानी खांसी का, चाहे वो आपको सालों से चल रही हो। आप एक बार जरूर इस प्रयोग को करके देखें, आपको तुरंत 15 मिनट के अंदर अंदर आराम मिल जाएगा खांसी से। और 2-3 दिन इस प्रयोग को बराबर करें आप, सुबह शाम कर सकते हैं, सुबह दोपहर शाम कर सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं है, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा और आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, यदि आपको काली खांसी है तो काली खांसी में भी ये प्रयोग उतना ही असर करेगा जितना साधारण खांसी में करता है। काली खांसी में लेने के लिए आपको अजवाइन का रस, उसके साथ में आपको सिरका, घरों में यूज़ होता है एप्पल सिरका, उसका 1 चम्मच मिलाना होगा। 2 चम्मच अजवाइन के रस में 1 चम्मच सिरका और 1 चम्मच शहद, ये तीनों मिलाकर आप इसको लें। उसमें भी आप देखेंगे काली खांसी में 15 मिनट के अंदर अंदर आपको आराम हो जाएगा। और इसको 2-3 दिन बराबर करते रहें तो निश्चित तौर पर आप काली खांसी से भी परमानेंट मुक्त हो सकते हैं, 100% वो ठीक हो जाएगी। ये गारंटेड इलाज है, इसको ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें
और कमेंट भी करें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।